नमस्कार, आप देख रहे हैं उपासना वर्ष और मैं रिपोर्ट कर रही हूँ अपने गार्डन से। ये अर्ली मॉर्निंग व्यू है और फैमी अपनी किड्स के साथ दलिया का नाश्ता कर रही है। मेरा प्रयास रहता है कि मैं इनकी डाइट में वेरिएशंस रखूं। आज के इस क्लिप में देखेंगे कि स्पीशीज के बीच कैसे इंट्रैक्शन होता है। यहाँ फैमी बिल्कुल अलर्ट मोड में है और गिलहरी को उसने धक्का दे दिया। जब रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं तो कंपटीशन भी बढ़ जाता है। पर एक धक्के से गिलहरी कहाँ रुकने वाली है। पर बच्चे भी तो फैमी के हैं, तो एक दूसरा किक मिला। इस पूरे प्रोसेस में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इंट्रैक्शन हो रहा है। जहाँ फैमी अपने किड्स को डिफेंसिव और अटैक मोड सिखा रही है, वहीं गिलहरी और चिड़िया अपना स्पेस बना रहे हैं। आफ्टर ऑल इट्स द सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट।